Good morning to all of you. I am Dr. Manish Sharma, working as assistant professor in the Department of Zoology, M.M. Modi College, Patiala. Before I start my lecture, I extend my sincere thanks to Dr. Dipinderpal Singh, head of the Department Entomology, Gurukashi University, and Dr. Arun Bansal, admin Biodiversity Group, for inviting me to deliver this lecture and share my knowledge about this wonderful field of insects. Today's topic of discussion is forensic entomology, insects as evidence in medico-legal investigation. Let me tell you, this lecture contains some images which can disturb you, so I apologize for that in advance. So let us start. A very brief introduction that what are arthropods. Arthropods are those insects or those creatures that are having jointed legs, right? This is the largest phylum of animals, and it includes all the insects, arachnids, crustaceans, and many others. So you can see in this image, this is the entire phylum Arthropoda, and this is the class Insecta, which is very important forensic point of view, right? So it has many creatures that are forensically important. And next is the importance of insects. So insects are the dominant metazoan class of phylum Arthropoda. About 1 million species already described, and authorities believe that their number may reach up to 40 million. Insects occur practically everywhere and far outnumber all other terrestrial animals taken together, right? So, बहुत बड़ी क्लास है. One such habitat providing an excellent food source is vertebrate corps. It is a well-known fact that about 400 species of insects found only in pig cadaver during various stages of decay. There are two groups of insects. One is Aterigota. They are wingless insects, and the another one is Pterygota. They are winged insects. So this is the life cycle of insects. So metamorphosis, eggs will transform to larva, then larva will transform to pupa, and ultimately there is evolution of a winged adult. On the right hand side, this is the image depicting the life cycle of blowfly. So from the egg, one adult will evolve after 148 hours. So there are three instars, and this blowfly is very important forensically. So from the egg, after 23 hours, first instar larva will emerge after hatching, right? After 27 hours, first instar larva will transform to second instar larva. After 22 hours, second instar larva will transform to third instar larva. And after 130 hours, there is formation of a pupa, and adult will emerge from pupa after 143 hours. So this is the complete life cycle of blowfly. Next is the types of insect development. So there are three types. One is the simple growth and development, in which egg will transform to a miniature like adult, right? And after several molting, shedding of skin, it will transform to an full-fledged egg. Second is the incomplete metamorphosis. So I already told you that in the life cycle of insects, egg is there, then
larva is there, third stage is pupa, and ultimately it will transform to adult. So in complete metamorphosis, one of the steps is omitted. For example, in this image, you can see egg is there and nymph is there. So there is no larva, right? No pupa, right? Nymph will directly transform to the adult. Third is the complete metamorphosis, in which all the four stages are present. Egg will transform. There is hatching of egg. There is emergence. After hatching, there is emergence of the larva. Larva will transform to pupa, and ultimately there is emergence of adult from the pupa. So this is the complete metamorphosis. It will very help to know about the various succession pattern in the field of forensic entomology. The next is the habitat of insects. So there are various types of habitat of insects. Insects are cosmopolitan, carnivorous feeding pattern is there. There is various food preferences available, right? Many insects feed on vertebrates, blood sucking such as mosquitoes, lice and fleas. Some feed on dead wood, some feed on dead bodies or carcasses. So these are very important and we are talking about. So insects, in particular the flies belonging to order Diptera, they are highly attuned to order of decomposing corpse. सो जब भी मिस्टीरियस कंडीशन में मर्डर होता है या डेथ होती है किसी पर्सन की, इन दैट केस देर आर वेरियस स्टेजेस ऑफ डिके और डिकम्पोजिशन एंड देर इज इमरजेंस और सिक्रीशंस ऑफ वेरियस केमिकल्स वेरियस ऑर्डर्स एंड बाय अट्यूनिंग और सेंसिंग दोज ऑर्डर्स दीज पर्टिकुलर इंसेक्ट्स attract toward that cadaver or dead body, and after reaching the dead body they start their succession pattern. So primary cause for the degradation, right? Blowflies, which belong to family Cheiriformes, can arrive within minutes or even seconds. So this creature is first one to arrive on the dead body and start feeding the corpse or begin oviposition, means the laying of eggs. So this species is very, and this family is very important for the calculation of PMI. So there are four categories of insects in Charon community. One is the necrophagous species. So the members of this group feed on corpse tissue. So they include most flies under order Diptera. Coleoptera, beetles are there, right? And these species are very important for the determination of PMI, that is post-mortem interval. Means jab death hui ya murder hua ek particular person ka, and the time जब वो मिला, जब एक्चुअल में वो जो डेड बॉडी है वो मिली पुलिस को, सो बिटवीन दैट पीरियड कितना टाइम था, दैट इज कॉल्ड पोस्टमार्टम इंटरवल. सेकेंड कैटेगरी इज प्रीडेटर्स एंड पैरासाइट्स. सो मैनी बीटल्स, टू फ्लाइज एंड वैस्प आर देयर, सो दैट पैरासिटाइज इमेच्योर फ्लाइज. थर्ड कैटेगरी इज ओमनीवोरस, species such as ants, wasps and some beetles that feed on both the corpse and associated fauna. So large population of these may retard the rate of corpse decomposition by depleting populations of necrophagous species. And the last category is incidentals, means they are other than these three categories. So they use, especially arthropods,
that use the corpse as a concentrated source extension of their normal habitat. So in this category, spiders and springtails are there. Now, let's start with the main topic, that is forensic entomology. So this is the branch of entomology which deals with the use of insects and their arthropod relatives that inhabit decomposing remains to aid legal investigations. In layman's language means insect ka use kar rahe hum for the determination of PMI ki kaise death hui ek particular person ki, kahan pe hui, kin halaat mein hui, kis cheez se hui, that can also be determined by using this branch of entomology, right? So there are three types of forensic entomology. One is urban forensic entomology, then we have stored product forensic entomology, and the last type is medico-legal forensic entomology, which is very important and we are going to discuss in detail. Now, brief introduction about the rest of the two branches of forensic entomology. First is the urban forensic entomology. So in this category, we examine the infestation by unwanted insects of structural environments, such as our homes or scaling up the problems, a school cafeteria, etc. Right? So canteen mein koi cockroach infestation hai, क्लोथ्स में है, सो इन दैट ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं ये कम्स अंडर अर्बन फ्रेंसिक एंटोमोलॉजी. सो प्रेजेंस, इवन द प्रेजेंस ऑफ कॉकरोचेज और बेड बग्स इज अ टिपिकल एग्जाम्पल ऑफ अर्बन फ्रेंसिक एंटोमोलॉजी, राइट? सो इन दैट केस फ्रेंसिक एंटोमोलॉजी का काम क्या होगा, ही विल आइडेंटिफाई द स्पीशीज ऑफ दैट पर्टिकुलर इंसेक्ट एंड उसको फिर डिटरमिन करना होगा कि वो कैसे इन्फेस्ट हुई, फर्स्ट टाइम कैसे आई वो उस पर्टिकुलर लोकेशन पे. सो एंटोमोलॉजिस्ट इन दिस केस वुड बी रिस्पॉन्सिबल फॉर असेसिंग द लेवल ऑफ इन्फेस्टेशन, कितनी इन्फेस्टेशन हुई है, किस हद तक हुई है, आइडेंटिफाइंग द स्पीशीज एंड द लाइफ स्टेज ऑफ इंसेक्ट्स प्रेजेंट ऑन द सीन, राइट? ये सारी की सारी चीजें जो है ये एंटोमोलॉजिस्ट बताएगा, कैसे इन्फेस्टेशन हुई, किस हद तक हुई, राइट? एंड दिस कम्स अंडर अर्बन फोरेंसिक. सेकंड इज द स्टोर्ड प्रोडक्ट एंटोमोलॉजी एंड दिस डील विद द इंसेक्ट्स इन्फेस्टिंग फूड प्रोडक्ट्स वंस दे हैव पैकेज्ड और आफ्टर दे हैव बीन हार्वेस्टेड एंड स्टोर्ड, राइट? So that is insects we find in a packaged food. Suppose आप बाजार से कोई packaged food लेते हो, कोई आप lays ले रहे हो, chips ले रहे हो, and you find some type of insects inside it, right? And you go to the court and आप case कर देते हो कि ये गलत है. So in that case क्या होगा, forensic entomology उस particular species को identify करेगा and उसको फिर पूरा एस्टिमेट करेगा कि ये इसकी जो इन्फेस्टेशन है वो कब हुई, पैकिंग के दौरान हुई कि जब आपने वो पैक खोला तब हुई, राइट? सो दिस कैन ऑल बी कैलकुलेटेड. पेंट्री में है, देन बीटल और बीटल इन्फेस्टेड सीरियल्स हैं वेयर हाउस में, कैसे इन्फेस्टेशन हुई उनकी, किस दौरान हुई, किस स्टेज पे हुई, दैट ऑल वी कैन कैलकुलेट विद द हेल्प ऑफ स्टोर्ड प्रोडक्ट एंटोमोलॉजी. सो एंटोमोलॉजिस्ट का रोल क्या है इस केस में, इन दिस केस ही वुड बी रिस्पॉन्सिबल फॉर आइडेंटिफाइंग द इंसेक्ट्स इन क्वेश्चन, डिटर्मिनिंग देयर डेवलपमेंट स्टेज कौन सी है, एंड बेस्ड ऑन वट शी नो अबाउट द इंसेक्ट्स, फीडिंग बिहेवियर, टिपिकल हैबिटेट क्या है उसकी, बायोलॉजी क्या है, वो अपना एक ओपिनियन देगा ही और शी on when and how the infestation might have occurred. Kab hui infestation, right? Grain jab warehouse mein aaya ya field mein tha,
या वो रिटेलर के पास गया, कब वो इन्फेस्टेशन जो है वो स्टार्ट हुई, राइट? सो दिस कैन ऑल्सो बी आइडेंटिफाइड बाय दी फ्रेंसिक एंटोमोलॉजिस्ट, दिस राइट एंटोमोलॉजिस्ट. नेक्स्ट इज एंड वेरी इंपॉर्टेंट इज द मेडिको लीगल एंटोमोलॉजी. सो दिस ब्रांच ऑफ फ्रेंसिक एंटोमोलॉजी इज वेल नोन सब फील्ड ऑफ फ्रेंसिक एंटोमोलॉजी, राइट? एंड इज अबाउट द कॉलोनाइजेशन ऑफ डिकम्पोजिंग ऑर्गेनिक मैटर बाय नेक्रोफेगस इंसेक्ट्स, और इन सिंपल टर्म्स इंसेक्ट्स फीडिंग ऑन डेड मैटर्स. सो दीज मे बी मैगेट्स ईटिंग अ डेड बॉडी, राइट? सो दीज आर दीज मैगेट्स और दीज इंसेक्ट्स, दे आर द साइलेंट इन्फॉर्मेंट्स ऑफ मेनी क्राइम सीन्स, हु अनफॉर्चुनेटली टू ऑफन रिमेन साइलेंट और स्पीक नॉट टू लाउडली. सो दीज इंसेक्ट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, दे आर एक्चुअली साइलेंट इन्फॉर्मर्स. वो हमें बताते हैं कि क्राइम सीन में कैसे हुआ, एक पर्टिकुलर जो मर्डर है या डेथ है वो कैसे हुई, किस केमिकल से हुई, या दी अदर फैक्टर्स क्या हैं उसमें. सो फ्रेंसिक एंटोमोलॉजी इंटेंड्स टू एस्टेब्लिश द टाइम ऑफ डेथ नोन एज पोस्टमार्टम इंटरवल, और मोर प्रिसाइजली हाउ लॉन्ग अ कैरियन हैज बीन एक्सपोज्ड इन द एनवायरनमेंट. सो जैसे मैंने आपको बताया कि मिस्टीरियस कंडीशंस में कोई मर्डर हो जाता है, कोई फॉरेस्ट में है, तो वो जो डेड बॉडी है वो कब से उस पर्टिकुलर प्लेस पे एनवायरनमेंट पे है, राइट? सो दैट कैन आल्सो बी कैलकुलेटेड बाय यूजिंग दिस फील्ड ऑफ फ्रेंसिक एंटोमोलॉजी. किस टाइम तक, हाउ लॉन्ग दैट बॉडी हैज बीन एक्सपोज्ड इन द एनवायरनमेंट. सो दिस कैन ऑल बी डिटरमिन्ड बाय यूजिंग वेरियस अदर टेक्निक्स. Now, why forensic entomology? So, in normal medical investigations, doctors क्या करते हैं, by they analyze the parameters like body temperature देखते हैं, liver and rigor mortis क्या है वो note करते हैं, time since death. Now, ये जो सारे के सारे parameters हैं, body temperature check कर लिया या liver and rigor mortis check कर लिया, this can only estimate the BMI for first 2 or 3 days after death, right? But by calculating the age of insect immature stages feeding on a corpse and analyzing the necrophagous species present on a cadaver, BMI from first day to the many days can be calculated. मीन्स फर्स्ट डे से लेके अप टू सेवरल वीक्स वी कैन कैलकुलेट द PMI, राइट? ट्रेडिशनल मेथड से या मेडिकल इन्वेस्टिगेटर जो हैं वो दे कैन एस्टिमेट द PMI जिसकी डेथ हुई है पर्सन की 2 or 3 days तक, वो अगर मिल गया इन दैट केस वो क्या करेंगे, पोस्टमार्टम करेंगे, इन दैट केस सारी चीज़ें पैरामीटर जो हैं वो कैलकुलेट करेंगे एंड दे विल कम टू नो कि इसकी डेथ जो है वो कहाँ हुई. बट अबाउट द लॉन्गर केसेस जिनकी डेथ जो है वो 1 महीना पहले हुई है, सो इन दैट केस ये जो इंसेक्ट्स हैं, इमेच्योर स्टेजेस हैं, इनको इनकी एज कैलकुलेट करके, इनको एनालाइज करके वी कैन एक्चुअली कैलकुलेट द PMI फ्रॉम द फर्स्ट डे टू सेवरल वीक्स. सो PMI कैन बी डिटर्मिन्ड बाय नोइंग द लाइफ साइकिल ऑफ इंसेक्ट स्पीशीज, जो मैंने पहले बताया आपको, हर एक इंसेक्ट का लाइफ साइकिल जो है एक पर्टिकुलर टेम्परेचर में वो फिक्स होता है. टेम्परेचर चेंज होगा इन दैट केस, जैसे हाई टेम्परेचर है इन दैट केस क्या होगा, मेटामॉर्फोसिस रेट जो है वो बढ़ जाएगा, राइट? बट एक पर्टिकुलर प्लेस में अगर एक कॉन्स्टेंट टेम्परेचर है इन दैट केस इनकी जो लाइफ साइकिल है वो डेज जो हैं वो पर्टिकुलर स्पीशीज के स्पेसिफिक एक वैल्यू होती है उसकी, राइट? सो बाय इवेल्युएटिंग द इंसेक्ट सक्सेशन वेव्स प्रेजेंट ऑन द कॉर्प्स एट एनी गिवन टाइम. सो जब भी डेथ होती है एक पर्टिकुलर पर्सन की, जैसे मैंने आपको बताया कि देर आर डिफरेंट स्टेजेस ऑफ डिकम्पोजिशन, तो हर एक डिकम्पोजिशन स्टेज के साथ
there is appearance of different variety of insects, different species of insects, right? एक insect succession बन जाता है one after the others. So I will discuss it in detail. So let me tell you the brief history of forensic entomology. The first case, Sung Su type, 1235 AD, Chinese death investigator था. He wrote the washing away of wrongs. So this was the first forensic entomology case, right? उसमें था क्या? There was a murder by slashing occurred in a village. Local death investigator, he was ordered to solve the crime. Investigator ने क्या किया? जितने villagers थे, he asked them to bring their sickles to one spot and lay them out before the crowd, right? अब जो flies थी, वो track हुई towards the one of the sickles. एक जो sickle था, वहाँ पे track हुई वो. And that is because of the invisible remnants of tissue still remaining on it. यानी उस particular जो sickle का owner था, उसने उससे वो murder किया होगा and वहाँ पे कुछ remnants जो थे, invisible थे, वो रह गए and flies attract हुई towards that invisible remnant and वो जो owner था, वो पकड़ा गया, यानी जो murderer था, वो पकड़ा गया, he broke down and confessed to the crime. So this was the first forensic entomology case. Then types of forensic cases. So homicides के cases आते हैं, murder कर दिया, उसका location पता करना कहाँ पे हुआ, time का पता करना किस time पे हुआ and cause क्या था. मैंने पहले ही आपको बताया कि location का पता कर सकते हैं हम by using forensic entomology. टाइम का पता कर सकते हैं कौन से टाइम में डेथ हुई एंड कॉज क्या था, वेदर कोई ड्रग दी उसको, मेडिसिन दी, कैसे उसकी डेथ हुई. अब्यूज, नेगलेक्ट पता कर सकते हैं इससे. देन उसके बाद वी कैन एस्टेब्लिश चेन ऑफ कंट्रोल, ट्रांसपोर्टेशन हिस्ट्री पता कर सकते हैं, इसे अर्बन फोरेंसिक एंटोमोलॉजी के केस में है. देन कॉज, लोकेशन, डिटेल ऑफ एक्सीडेंट्स, नेग्लिजेंस हुई वो हम पता कर सकते हैं बाय यूजिंग दिस पर्टिकुलर फील्ड एंड सिविल ड्यूटी ऑफ केयर. सो दीज आर द वेरियस टाइप्स ऑफ फॉरेंसिक केसेस वी कैन सॉल्व बाय यूजिंग दिस पर्टिकुलर फील्ड ऑफ एंटोमोलॉजी. देन इंसेक्ट एंड डेथ, सो इंट्रैक्शन बिटवीन टाइम दैट द कॉर्प इज अवेलेबल टू इंसेक्ट्स, इंसेक्ट स्पीशीज इन द एरिया एंड देयर एक्टिविटी, टेम्परेचर एंड अदर इन्वायरमेंटल वेरिएबल्स. सो टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, दे प्ले वेरी इंपॉर्टेंट रोल जब PMI एस्टिमेशन करता है एक एंटोमोलॉजिस्ट, फ्रेंसिक एंटोमोलॉजिस्ट. तो ये सारी चीज़ों को नोट करके एक्चुअली ही कम टू नो के एक्चुअल जो PMI है वो क्या होगा इसका. सम इंसेक्ट्स स्पीशीज फाइंड कॉर्प्स फास्टर देन डू अदर्स, सम आर बेटर कॉलोनाइजर एट डिफरेंट स्टेजेस ऑफ कॉर्प्स डिके. स्टार्टिंग में ब्लू फ्लाई है, जैसे पहले मैंने आपको बताया, फर्स्ट जो स्पीशीज है जो कॉलोनाइज करती है, ओविपोजिशन स्टार्ट करती है, वो ब्लू फ्लाई है, डिफरेंट स्पीशीज ऑफ ब्लू फ्लाइज. देन उसके बाद फ्लैश फ्लाइज हैं, बीटल्स हैं, राइट. सो स्टेजेस ऑफ डिकम्पोजिशन जैसे जैसे बढ़ती जाएंगी, वैसे वैसे ही जो इंसेक्ट कम्युनिटी है, सक्सेशन है, वो भी बढ़ता जाएगा. स्पीशीज एंड एज डिस्ट्रीब्यूशन जो है, प्ले वेरी इंपॉर्टेंट रोल. Now, insect and death. So, as the carcass, his dead body goes through a series of biological, chemical and physical changes, the succession of insect will also increase. Decomposing carcasses represent a nutrient-rich temporary microhabitat. मतलब जो carcass या dead body decompose हो रही है वो एक एक्सीलेंट रिच सोर्स है फॉर दीज क्रीचर्स, राइट. फूड सोर्स है फॉर अ ब्रॉड एरिया ऑफ ऑर्गेनिज्म, फ्रॉम बैक्टीरिया एंड फंजाई टू इंसेक्ट्स एंड वर्टिब्रेट्स. इन सभी के लिए एक्सीलेंट फूड सोर्स है वो. दैट इज व्हाई वो अट्रैक्ट हो रहे हैं टुवर्ड्स दैट पर्टिकुलर प्लेस. सो दीज ऑर्गेनिजम्स आर अट्रैक्टेड एट स्पेसिफिक स्टेट ऑफ डिके
with particular species colonizing our carcass for a limited period of time. Means कि अगर ब्लू फ्लाई इनिशियली कॉलोनाइज कर रही है डजंट मीन कि वो एंड तक रहेगी. हर एक स्टेज ऑफ डिके के एक पर्टिकुलर टाइप्स ऑफ स्पीशीज हैं जो उसको अट्रैक्ट करेंगी, राइट, प्रोड्यूसिंग अ प्रेडिक्टेबल फॉनल सक्सेशन. नाउ दीज आर द वेरियस इंसेक्ट्स ऑफ फोरेंसिक इम्पॉर्टेंस. कोलियोप्टरन्स हैं जिसमें बीटल्स आ जाती हैं. सो दीज आर द वेरियस फैमिलीज एंड द इम्पॉर्टेंट जेनरा. डिप्टरा है वेरी इंपॉर्टेंट ऑर्डर, फ्रेंसिकली इंपॉर्टेंट ऑर्डर. इसमें सबसे नंबर वन पे आती है कैलिफोरिडी फैमिली. ब्लोफ्लाई जिसमें है कैलिफोरा, क्राइसोमिया, ड्यूसीलिया, फॉर्मिया, दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट जेनर अंडर दिस फैमिली. देन ड्रोसोफिलिडी है फ्रूट फ्लाई. मसिडी है हाउस फ्लाई, है कॉमन हाउस फ्लाई. सार्कोफेजिडी है फ्लैश फ्लाई. सो दीज आर दी वेरियस families under the order Diptera. Lepidoptera butterflies आ जाती हैं, moths आते हैं इसमें. Tinidae family very important है, clothes, moth. Hymenoptera wasps. So these are the families of Hymenoptera. Then insect and death. So as I told you there are four stages of decomposition. So Calliphoridae जो है ऑलमोस्ट इसकी जो हाई पॉपुलेशन है, हाई नंबर है, दैट इज बिटवीन ब्लोटेड एंड डिके स्टेज. फ्रेश में ये इट एक्चुअली आइडेंटिफाई द कॉर्प्स के कॉर्प कहाँ पे है एंड वहाँ पे आ जाती है ओविपोजिशन शुरू करती है ये ब्लू फ्लाई. एंड आफ्टर दैट ब्लोटेड डिके, एंड ब्लोटेड डिके पे इसकी पॉपुलेशन जो है वो एट इट्स पीक. मसिडी है, देन सार्कोफेजिडी है. ये मसिडी एंड सार्कोफेजिडी फर्स्ट जो थ्री फोर फैमिलीज हैं, फाइव फैमिलीज, ये ऑलमोस्ट एंटायर सक्सेशन टाइम में ये रहती हैं. थोड़ा नंबर है, ज़्यादा नंबर है, बट दे आर देयर. डर्मेस्टिडी है, यूजली डिके ड्राई स्टेजेस में. डर्मेस्टिडी एंड स्क्रेबिडी जो हैं ये ड्राई डिके एंड ड्राई स्टेज में इनकी जो पॉपुलेशन है वो मैक्सिमम होती है. सो यू कैन सी इन दिस इमेज ये जो ब्रॉड थिक लाइन है इंडिकेट अ लार्ज नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स प्रेजेंट. सो यहाँ वाले ये जो इंडिविजुअल्स हैं ये सबसे ज़्यादा हैं, राइट. ये सेकेंड, ये जो उससे थिक है, थोड़ी कम थिक है, इंडिकेट अ मॉडरेट नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स प्रेजेंट, राइट. एंड जो थिन है सबसे, इंडिकेट अ स्मॉल नंबर ऑफ इंडिविजुअल प्रेजेंट. नाउ कम टू द डिकम्पोजिशन ऑफ ह्यूमन कॉर्प्स. सो दिस इमेज शोइंग डिफरेंट स्टेजेस ऑफ डिकम्पोजिशन. दिस वन इज ए फ्रेश, देन ब्लॉट, एक्टिव डिके, एडवांस डिके एंड ड्राई रिमेन्स. सो नंबर वन इज फ्रेश. ऑटोलाइसिस. ऑटोलाइसिस मीन्स डिस्ट्रक्शन ऑफ सेल्स बाय बॉडीज ओन एंजाइम्स. सो जो एंजाइम एक लाइव ह्यूमंस में डाइजेशन करने कर रहे हैं फूड की, इन डेड बॉडी दे एक्चुअली डिस्ट्रक्ट द सेल्स ऑफ बॉडीज, राइट. बॉडी के जितने भी सेल्स हैं, टिश्यूज हैं, उनको डिस्ट्रक्शन कर रहे हैं उनकी, दैट इज कॉल्ड ऑटोलाइसिस ऑफ द सेल्स. सेकेंड इज द ब्लॉट, पेट्रीफेक्शन. सो लोअर अबडोमेन में ब्लॉट होता है and it will turn green. So this is the blot stage. Then there is a bitaric fermentation, black petrifaction. So body cavity ruptures hongi isme, body darkens hogi, mummification, adipose hair hoga, grayish waxy substance jo hai wo appear hoga. Formation occur at this stage. Ye sari formation jo hai wo is stage mein aayengi. Last is a dry decay, that is skeletonization. So slow deterioration of skeletal remains. So this is the decomposition of animal corpse. So ye wali fresh hai, blot. This is the active and advanced decay, and this one is the decay, dry decay stage. So fresh, in fresh,
It start when the person die. So bacteria in intestine begin to digest the intestine itself, break out of the intestine and digest surrounding internal organs. Body's own digestive enzymes spread through the body, contributing to its decomposition. एंजाइम जो है वो ब्रेक डाउन करेंगे रिगर मोर्टिस मतलब स्टिफनिंग ऑफ द बॉडी मसल्स ड्यू टू द केमिकल चेंजेस इन मायोफिब्रिल्स फॉलोड बाय एल्गर मोर्टिस. सो एल्गर मोर्टिस इज चेंज इन बॉडी टेम्परेचर अंटिल द एम्बिएंट टेम्परेचर रीच्ड. एम्बिएंट टेम्परेचर मीन्स बॉडी का टेम्परेचर बिकम इक्वल टू द एनवायरमेंटल टेम्परेचर. जब तब तक ये प्रोसेस जो है वो चलता रहेगा. कैलिफोरेड फ्लाइज नाउ इन फ्रेश स्टेज एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू. ये जो कैलिफोरेड फ्लाइज हैं स्पेशली ग्रीन बॉटल सो यू कैन सी दिस इमेज ऑल्सो. दीज स्पीशीज ऑफ फ्लाइज आर फर्स्ट टू अराइव एंड ले एग्स. वो भी पोजिशन सबसे पहले जो है वो कैलिफोरेड फ्लाइज करती हैं. देन सेकेंड इज क्राइसोमिया रूफिफिशिस. यू कैन सी दिस हेरी मैगेट ब्लू फ्लाई कॉमन नेम. So are usually the second to arrive. Petrifaction so begin 4 to 10 days after death. So this is the image showing petrifaction. Blowfly eggs hatch ho jate hain stage pe. Maggots are in orifice jo openings hoti hain body ki wahan pe maggots present hote hain. Hesterid beetles so this is the image of Hester species appear hoti hain under body if the body is on land. First sign of putrefaction is the greenish skin discoloration that appears on the lower side of the stomach area. So वहाँ पे greenish skin discoloration हो जाती है and that is the sign of putrefaction. Now this discoloration spreads and cover the stomach, chest and upper thighs. There's breakdown of red blood cells and intestinal gas causes this. So bacteria contribute to this decomposition. Then is the bacteric fermentation. So 10 to 25 days after death, state of decay, remaining flesh is removed from this period. So this is the image showing bacteric formation or fermentation. So body dries out cheesy smell caused by butyric acid. Smell attracts a new suit of corpse organism. So as I told you, जैसे जैसे ये stages बढ़ती जाएंगी वैसे वैसे क्या होगा different chemicals बनेंगे different smell जो है वो evolve होंगी dead body में से and different species of insects जो है वो attract होंगे towards the dead body. So maggots have begun to leave body. अब ये जो मैगेट्स बने हैं फ्लाइज के दे स्टार्ट लीविंग द बॉडी प्यूपेट इन सॉइल. अब सॉइल में ही प्यूपेट करेंगे. प्यूपा जो है वो सॉइल पे बनेगा. कैरन बीटल्स एंड स्किन बीटल्स बिकम द डोमिनेंट नेक्रोफेज. सो दिस इज द इमेज ऑफ कैरन बीटल. दिस इज द इमेज ऑफ स्किन बीटल. And the last is the dry decay stage. So it begins 25 to 50 days after death and can last for years. So only dry skin. So you can see in this image also. Hair, bones, remains, fungus, beetles, mites, clothes, mice, moths are most common in this particular stage of decomposition. Normal soil fauna begins to inhabit the body. So these are the various stages of decomposition. Next is the factors affecting decomposition. So temperature in this case plays a very important role in this stages of decomposition, right? So temperature is very important. Humidity is very important. As the temperature increase, when there is low temperature, that will slow down microbes and insects. Low humidity dries corpse and mummifies that, right?
सो लोअर टेम्परेचर जो है वो स्लो डाउन कर रहा है एक्टिविटी को इंसेक्ट्स की, माइक्रोब्स की। हाई टेम्परेचर क्या करेगा, उनकी एक्टिविटी को बढ़ाएगा। सेकेंड फैक्टर इज एक्सेस। सो वेयर द बॉडी इज लोकेटेड, सबमर्ज्ड है, लैंड पे है, ओपन में है, शेड में है, कहाँ पे है, दैट प्लेज वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर। अगर अंडर वाटर है देन जो इंसेक्ट्स हैं वो ईजिली नहीं आ पाएंगे, उसको लोकेट नहीं कर पाएंगे। अगर ओपन में है, लैंड पे है, दे कैन ईजिली लोकेट द डेड बॉडी एंड स्टार्ट कॉलोनाइजिंग। थर्ड इज द रिडक्शन एंड कोज ऑफ डेथ। मतलब लार्ज वूंड है, अगर लार्ज वूंड होगा दैट लीड टू द फास्टर डिकम्पोजिशन। स्क्वेंजर्स, वर्टिब्रेट प्रेडेटर्स, दे आर वेरी इंपॉर्टेंट, राइट। सो लार्ज वूंड है सो मैक्सिमम इंसेक्ट्स कैन बी अट्रैक्टेड एंड डिकम्पोजिशन फास्टर्स। नेक्स्ट इज द कवरिंग एंड पेस्टिसाइड्स। सो टाइटली रैप्ड बॉडीज डिकम्पोज स्लोअर। अगर मर्डर हुआ है एंड बॉडी इज टाइटली पैक्ड, इन दैट केस क्या होगा कि बॉडी जो है वो डिकम्पोजिशन है वो स्लो हो जाएगी। हैवी क्लोदिंग स्लोज डिकम्पोजिशन मोर देन थिनर क्लोदिंग। सो अगर क्लोथ्स हैवी हैं इन दैट केस ऑल्सो द रेट ऑफ डिकम्पोजिशन विल स्लो डाउन। नेक्स्ट इज द परसेंटेज ऑफ बॉडी फैट इन कॉर्प्स। सो मोर फैट, हायर वाटर कंटेंट, बेटर हीट रिटेंशन मीन्स फास्टर डिकम्पोजिशन। फैट ज़्यादा है तो जो डिकम्पोजिशन है वो फास्ट हो जाएगी। एंड द लास्ट फैक्टर इज द ड्रग्स एंड केमिकल्स। इंसेक्ट्स ऑन कोक और मेथ बर्न थ्रू अ बॉडी फास्टर्स। अगर कोई केमिकल इंजेक्ट किया हुआ इन दैट केस इंसेक्ट्स की जो जो कॉप की डिकम्पोजिशन है वो फास्ट हो जाएगी। बॉडीज विद आर्सेनिक डिकम्पोज स्लोअर। अगर कोई आर्सेनिक जैसी चीज से डेथ हुई है या मर्डर हुआ है इन दैट केस क्या होगा कि जो डिकम्पोजिशन है बॉडी की वो स्लो डाउन हो जाएगी। सो दीज आर दी वेरियस फैक्टर्स विच आर टू बी टेकन इन टू कंसिडरेशन बिफोर कैलकुलेटिंग द पोस्टमार्टम इंटरवल। So variables affecting metamorphosis, so temperature as I already told you, as the temperature will increase, there is increase in the growth of the insects. Insects ki population ki growth jo hai, so high temperature lead to the faster growth of insects, larvae. So, low temperature hoga, to insects ki growth jo hai, wo kam ho jayega. So direct लिंक है बिटवीन टेम्परेचर एंड द ग्रोथ ऑफ इंसेक्ट्स। सो टेम्परेचर इज वेरी इंपॉर्टेंट एज आई टोल्ड यू, कैन बी यूज टू डिटरमिन पीएमआई। सो पीएमआई इज इक्वल टू टाइम सिंस डेथ, ऑलरेडी टोल्ड यू। नाउ देयर इज ऑफन अ स्टैटिस्टिकल कोरिलेशन बिटवीन द साइट एंड द नियरेस्ट एम्बियंट टेम्परेचर। सो दैट इज वाई जो फोरेंसिक एंटोमोलॉजिस्ट है वो सराउंडिंग टेम्परेचर जो है वो नोट करता है कि कितना टेम्परेचर है, दैट विल एड इन द प्रोसेस ऑफ डिटरमिनिंग द पीएमआई। सो दिस इज द एग्जांपल ऑफ पीएमआई कैलकुलेशन। फॉर एग्जांपल दिस इज हाइपोथेटिकल एग्जांपल है, कैलिफोर्निया साइना है, लार्वे प्री प्यूपे प्यूपे आर कैलकुलेटेड फ्रॉम द सॉयल नेक्स्ट टू द बॉडी। सो एवरेज टेम्परेचर नोट किया, दैट इज 20 डिग्री सेंटीग्रेड। अब प्यूपे ब्रॉट इन टू द लैब एंड केप्ट इन गिवन टेम्परेचर। सो वो सेम टेम्परेचर लैब में प्रोवाइड किया गया उनको। सो दे बिगिन टू एनक्लोज आफ्टर 120 आवर्स। सो 120 आवर्स पे वो प्यूपा बन गया उनका, मीन्स वो इनक्लोज हो गए, कवर्ड हो गए। नाउ डेवलपमेंट रेट ऑफ कैलिफोर्निया वैसीना in hours at three different temperatures. So this table is showing this. So three temperatures main inko grow kiya, rear kiya gaya 20, 25 and 30 degree. So we can take this. So PMI can be calculated by adding these, right? These number
-120 is the when they become begin to enclose, divided by 24, that will be equal to 24.8 days. So this is the hypothetical example of how we can determine the post-mortem interval. Then faunal succession chart. So I already told you there are 8 different waves. So first principal insect fauna, so flies in first wave, state of corp is fresh, age of corp is first 3 months. Then second wave is of blowflies and flesh flies, dermestid, third wave, age is 3 to 6 months. Then other and at last dermestid beetles, state is completely dry, age may be in between 1 to 3 years, and beetles will appear, other beetles will appear when the age of corp is 3+ years. Then procedure of investigation. So number one is scene inspection, then weather data collection, collection at time scene, shipment of evidence to lab, then analyzed by forensic entomology. So these are the various steps. So scene inspection, so include observation, general habitat kya hai, surrounding area kaisa hai, surrounding foliage, flora, fauna kaisa hai, sun and shade condition kaisi hai wahan pe, proximity to outdoors kitni hai wahan pe, if seen is indoor mein death hui hai ya murder hua hai, in that case outdoor ki proximity ka distance kitna hai. ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन जो है एक फ्रेंसिक एंटोमोलॉजिस्ट या फ्रेंसिक साइंस के जो ऑफिसर्स हैं वो नोट करते हैं. फोटोज शुड बी टेकन. देन क्लाइमेट डाटा कलेक्शन, सो 1 to 2 वीक्स का प्रायर जो वेदर डाटा है इंक्लूडिंग रेनफॉल, मैक्सिमम एंड मिनिमम टेम्परेचर नोट किया जाता है, सरफेस टेम्परेचर क्या है, टेम्परेचर ऑफ सॉइल क्या है बिलो बॉडी, एयर टेम्परेचर क्या है, टेम्परेचर बिटवीन बॉडी एंड सरफेस कितना है, ये सारे का सारा जो है क्लाइमेटिक डाटा इज वेरी इंपॉर्टेंट. देन कलेक्शन एट क्राइम सीन, सो ये जितनी भी मैंने आपको बताई फ्लाइज या जो भी इंसेक्ट्स हैं उनको विद द हेल्प ऑफ नेट, रेगुलर इंसेक्टिंग नेटिंग से कलेक्ट किया जाता है. देन किल किया जाता है उनको, इथाइल एसिटेट यूज करते हैं 75%, एंड लेबलिंग की जाती है, लेबल पे लोकेशन इंडिकेट होनी चाहिए. देन कलेक्शन डेट क्या थी, कलेक्शन टाइम क्या था, केस नंबर क्या है, लोकेशन टू वेयर बॉडी वॉज मूव्ड एंड नेम ऑफ द कलेक्टर, ये लेबल पे होना चाहिए सारी चीज़ें. देन लार्वी कैसे कलेक्ट करने, सो एग्स एग्जामिन करता है पहले एंटोमोलॉजिस्ट, वेदर द एग्स आर प्रेजेंट और नॉट, फिर देर इज कलेक्शन ऑफ लार्जेस्ट लार्वी, 50 to 60 सैंपल्स लेने होते हैं ईच ऑर्डर के, प्रिजर्व ऑल द सैंपल्स इन इथाइल अल्कोहल, बॉयल करते हैं इनको 30 सेकेंड्स विद इन 48 आवर्स टू प्रिजर्व स्पेसिमेंस, ईच मैगेट मास इज ट्रीटेड एज सेपरेट साइट. सो दिस इज द कलेक्शन ऑफ लार्वी. देन लाइव सैंपल सिंपली इसको कंटेनर में कलेक्ट कर लेते हैं, पुट बीफ लिवर और पॉर्क मीट इन मॉइस्ट एनवायरनमेंट, नाउ कंटेनर शुड बी सील्ड एंड मेक एयर होल्स, सो एयरी होना चाहिए जो कंटेनर है. सो कलेक्शन एट क्राइम सीन आफ्टर बॉडी रिमूवल, इसमें क्या क्या करना होता है, कलेक्ट सॉइल सैंपल्स, 2 to 3 inches ऑफ टॉप सॉइल का सैंपल लेना होता है, चेक द प्रेजेंस ऑफ लिविंग सैंपल्स एंड कलेक्ट देम, कलेक्ट लिटर सैंपल्स, राइट, ये सारी चीज़ें नोट करनी होती हैं, शिपमेंट है अगर बाहर भेज रहे हैं कहीं. सो दीज आर द इक्विपमेंट एंड टूल्स, हैंडल है, एरियल नेट्स, सो दिस इज द नेट, वायल्स लेनी होती हैं, फोर्सेप होती हैं लार्वे को कलेक्ट करने के लिए, पिक करने के लिए. सो दिस इज द इमेज डिपिक्टिंग द कलेक्टिंग मैथड्स एंड इक्विपमेंट्स. सो दिस इज द हैंड नेट, ये वायल्स हैं, सो दीज आर द
दिस इज द लेबल, कैसे कैसे लेबलिंग करनी है, राइट। देन आफ्टर कलेक्टिंग द स्पेसिमेंस, फर्स्ट जो स्टेप है दैट इज द मॉर्फोलॉजिकल आइडेंटिफिकेशन। सो फोरेंसिक एंटोमोलॉजी पहले क्या करते हैं, जितने भी सैंपल्स होते हैं उनकी मॉर्फोलॉजिकल प्रिजर्वेशन के बाद मॉर्फोलॉजिकल आइडेंटिफिकेशन होती है बाय यूजिंग डिफरेंट कीज। सो जितनी भी कीज हैं वो रन करके आइडेंटिफिकेशन की जाती है मॉर्फोलॉजिकल जितने भी स्पेसिमेंस होते हैं, राइट। Now, DNA in forensic entomology. So this is very important and useful when the specimen is fragmented. Means आपने ये forensic entomologist ने जो samples collect किए वो morphologically intact नहीं है, fragmented है, broken है, टूटे हुए हैं, morphologically identification possible ही नहीं है, या morphologically similar species हैं, immature stages हैं, एंड इफ वी वॉन्ट क्विक रिजल्ट, इन दैट केस हम क्या करते हैं, वी यूज DNA टैक्सोनॉमी और मॉलिकुलर टैक्सोनॉमी। सो इसमें स्टेप्स क्या हैं, DNA आइसोलेशन होती है, एम्पलीफाई करते हैं एक पर्टिकुलर डिजायर जीन को, सिक्वेंसिंग करते हैं उस जीन की, मैचिंग करते हैं DNA सीक्वेंस जो हमने लिया एक अननोन स्पीशीज का, एंड उसको फिर NCBI में जीन बैंक डाटा बेस में डालते हैं टू चेक दी के सिमिलैरिटी क्या है, या टू क्विक आइडेंटिफिकेशन। सो वहाँ पे जो मैक्सिमम सिमिलैरिटी होगी दैट योर अननोन सैंपल बिलोंग्स टू दैट पर्टिकुलर फैमिली और स्पीशीज, राइट। सो दिस इज इम्पॉर्टेंट फॉर क्विक आइडेंटिफिकेशन। सो DNA माइटोकॉन्ड्रियल DNA आइसोलेशन करते हैं बिकॉज ईजी टू आइसोलेट, माइटोकॉन्ड्रियल DNA इज वेरी ईजी टू आइसोलेट एंड इट हैज़ मल्टीपल कॉपीज ऑफ डिजायर जीन। So one cell can have many mitochondrial DNA, so we can get many more copies of desired gene. So जिससे क्या होता है कि जो जीन की sequencing है वो easy हो जाती है। Then amplification, so by using primers, so then these are the results after PCR, then there is purification of PCR product, sequencing is there. And now this is the gene bank deposition of sequences, means we will compare our unknown sample with the available data in gene bank. So these are the books on forensic entomology. One who is interested in this field can read these books. So these three are very important books in the field of forensic entomology. So these are the sources. Thank you very much. If there is any question, query, I will be happy to address those questions or queries. There is one question from Dr. Hina Sachdeva that what is the scope of this field in India? So in India this field is in its initial stages due to the lack of funding and
there are no so much researchers working on this field, but with the time this scenario is changing. Now more work researchers are doing this research in this particular field. So I think in near future this might have better future in India. So I encourage future workers to choose this field. So this is very interesting field, right? So once again, thank you very much.